मैं अमिता सिंह एक रचना आपके समक्ष प्रस्तुत करती हूँ। उससे पहले चंद मुक्तक अपनी बेटियों को समर्पित करती हूँ। तपते रेगिस्तान में सावन की फुहार है बेटी, सीने की परतों से खरोंच कर निकाल लाए वो राजदार है बेटी। कोई भी नश्तर अब मुझे दर्द दे ही नहीं सकता, मेरे सारे नश्तरों का इलाज है बेटी। मेरे सम्मान को सम्मान दिलाने वाली सम्मान है बेटी, बहुओं को इसी नाम से पुकारने की हकदार है बेटी। और कोई अंधेरा अब मेरी चौखट पार कर नहीं सकता, कोई अंधेरा अब मेरी चौखट पार कर नहीं सकता। सूर्य तक पहुँचने को तैयार है बेटी, सूर्य तक पहुँचने को तैयार है बेटी। अब मैं रचना प्रस्तुत करती हूँ। जब मैं महसूस कर रही थी पहली बार एक और धड़कन दिल के अंदर, कांप रही थी रूह, बेचैन हो रही थी आत्मा और घुमड़ रहा था घबराहट का सैलाब सीने के अंदर। ऐसा नहीं कि मुझे लड़की जात से प्यार न था, मगर मुझे अहले ज़माने की सोच पर एतबार न था। बहुत तंग दिल हैं ये ज़माने के रिवाज बनाने वाले, माँ की मखमली गोद से निकलते ही घात लगाए बैठे हैं ये खूंखार शेर नज़रों से खाने वाले। तुम्हारी सोच, तुम्हारा आत्मसम्मान, तुम्हारा व्यक्तित्व, तुम्हारा ज्ञान, तुम्हारी सुंदरता, तुम्हारी सरलता सब धीरे धीरे चबाते जाएंगे और तुम्हें असहाय तन्हा पत्थरों की गुफा में छोड़ आएंगे। उस गुफा में जाने के लिए मेरे पास समाज से कोई आदेश न होगा। मैं छटपटाऊंगी अकेली, मेरे साथ कोई हाथ न होगा। तब तुम्हें मेरी बच्ची अपने भीतर धधकती हुई ज्वाला को जलाना होगा और गुफा के अंधेरों को मिटाना होगा। इससे पहले कि उनके नुकीले दांत तुम्हारे आंचल तक पहुँचें, तुम्हें अपने नाखूनों से उनके सीने को चीर कर अपनी अस्मत का महत्व समझाना होगा और अपनी पलकों से बीन कर रास्ते के कांटे एक नया गुलशन सजाना होगा, एक नया गुलशन सजाना होगा। उस गुलशन में मेरी बच्ची कोई भेदभाव न होगा, समाज का कोई दकियानूसी नियम वहाँ मान्य न होगा। तुम्हारी सोच का वहाँ सम्मान होगा, विद्या का तुम्हारे सर पर ताज होगा, तुम्हारी तरक्की पर सबको नाज होगा। बिना दहेज का पाणी गृह संस्कार होगा, ससुराल में तुम्हारे माँ बाप का सम्मान होगा। बेटियाँ बुढ़ापे में अपने माँ बाप की लाठी होती हैं, यह मुहावरा किताबों में शुमार होगा। तुम्हारी कोख से कलियों को खिलने का अधिकार होगा और उन गुलाबों से नया गुलशन गुलजार होगा। मुझे बेटा होगा या बेटी, यह डर मेरे जहन पे ना सवार होगा, यह डर मेरे जहन पे ना सवार होगा, मेरे जहन पे ना सवार होगा। धन्यवाद।